कल गेट टुगेदर में अपने दोस्तों को देखते हुए और उपमा खाते हुए बस यही ख्याल आया, हम 90s के बच्चे कब इतने बड़े हो गए यार कि अपने ही आंगन में अपने बच्चे खेलने लगे। यादें तो तब की है जब हम मामा जी के यहाँ रहा करते थे। भाड़े का घर था, पापा के पॉकेट में भी जोर था, पर मेरे गलियों में यारो शोर ही शोर था। शक्तिमान के किस्से थे और हम गली के कबड्डी क्रिकेट के हिस्से थे। लूडो की शाम हुआ करती थी और पकड़म पकड़ाई में मैं चोर हुआ करती थी। जिन दोस्तों से लड़े थे फिर साथ में आगे बढ़े थे। पता नहीं यार, कुछ मंजिलें ऐसी आई, टेढ़ी मेढ़ी से रास्ते दिखाई। उन रास्तों में कुछ ऐसे खोए हम कि वो तारों वाली रात, दोस्तों का साथ और नाना नानी के हाथ को तो बस रोए हम।